शानदार खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार, मैं हूं जुगल किशोर। आप देख रहे हैं खबर 7 न्यूज चैनल। पूर्व सांसद व केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री जितिन प्रसाद ने सीतापुर में हर गांव में एक जनसभा में किया संबोधित व रेल प्रशासन को सौंपा ज्ञापन। वही भाजपा सरकार पर किए तीखे प्रहार। आपको बताते चले यूपी के सीतापुर विधानसभा मैदान में आज पूर्व सांसद व केंद्रीय राज्य पेट्रोलियम मंत्री जितिन प्रसाद ने कांग्रेस द्वारा 600 करोड़ रुपए की लागत से बनी लाइन की सौगात के कार्य को पूरा न होने के चलते रेल प्रशासन को ज्ञापन सौंपा। इतना ही नहीं, भाजपा सरकार पर तीखे प्रहार भी किए। तो मीडिया से रूबरू होते हुए जितिन प्रसाद ने बताया कि जो भाजपा सरकार अब बुलेट ट्रेन चलने की बात कर रही है, वही रेल योजना के अमान परिवर्तन के माध्यम से कांग्रेस सरकार द्वारा फरवरी 2013 में धन उपलब्ध करा दिया गया था। जो बड़ी रेल लाइन इस धरती से गुजरती, ये इसलिए लाई गई थी कांग्रेस सरकार द्वारा कि यहां पर लोगों का तो आवागमन होगा ही, मगर जिस दिन यहां से रेल निकलेगी ना, ये जमीन सोने के भाव हो जाएगी, सोने के भाव। 2013 में कांग्रेस सरकार द्वारा 600 करोड़ रुपए धन अवमुक्त करा के टेंडरिंग करा के ये शुरुआत की गई थी और ये तय हुआ था कि 3 वर्ष के अंदर पूरी रेल का कार्य पूरा हो जाएगा, पटरियों का, और रेल चलेगी इस इलाके में। आज 6 वर्ष पूरे हो गए और अभी तक रेल का कार्य पूरा नहीं हुआ। ये क्षेत्र की जनता का क्या कसूर है जो वंचित रह रही है रेल की सुविधाओं की? अगर रेल यहाँ से निकलेगी, बड़ी रेल लाइन, तो यात्रियों को तो सुविधा होगी ही, मगर यहाँ उद्योग और नौकरियों के नए आयाम खुलेंगे। तो यही हमारी मांग है कि ये जो सरकार है भारतीय जनता पार्टी की, ये नए काम तो करा नहीं पाई, जो अधूरे काम है कांग्रेस सरकार के वही पूरा करा दे तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये ऐसा कार्य है जिससे इस क्षेत्र का पूरा तस्वीर बदल जाएगी और विकास के नए आयाम यहाँ देखने को मिलेंगे। तो प्राथमिकता में मेरी मांग है ये भाजपा सरकार से कि जल्द से जल्द यहाँ रेल का कार्य पूरा करा जाए, पटरी लगाने का, और रेल चलवाई जाए, बड़ी रेल लाइन, ताकि ये क्षेत्र जो पिछड़ा हुआ है वो मुख्य धारा से जुड़ जाए और प्रगति के रास्ते पर। गन्ना किसानों को लेकर के भी, गन्ना किसानों के जो दुर्दशा इस सरकार में देखने को मिल रही है, क्योंकि अभी तक पेमेंट जो मुख्यमंत्री जी खुद ही घोषणा कर चुके हैं कि 30 नवंबर तक सब भुगतान हो जाएगा, वो भुगतान आज तक नहीं हुआ। दूसरा, जो लागत है किसानों की वो 1.5 गुना बढ़ चुकी है, मगर गन्ने का रेट पिछले वर्ष से 1 रुपया नहीं बढ़ा। इसका जवाब यही सरकार किसान विरोधी है। ये मैं मांग करता हूँ कि गन्ने का रेट 400 रुपये प्रति क्विंटल होना चाहिए और बढ़ा के तुरंत सरकार को ऐलान करना चाहिए। और तीसरी बात, जो यहाँ धांधली हो रही है पर्चियों में, जो नया सिस्टम लागू किया गया है, ये बता के कि पारदर्शिता होगी, किसके पर्ची आ रही, किसका सट्टा बन रहा, कहाँ सर्वे हो रहा, किसी को कुछ नहीं मालूम। जो चंद सरकार के दलाल हैं और जिनके पास रुपया है, उनके घरों में पर्चियाँ मिल रही हैं और वो गन्ना सप्लाई कर रहे हैं, और बाकी किसान बहुत कठिनाइयों से गुजर रहा है। धन्यवाद।